साथियों, यहाँ पर मैं जो आपके सामने एक नई होम रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में हम बात करेंगे खुश्क खांसी के मुतालिक, यानी कफ जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। तो आप कफ रेमेडी है जिसका आप अपनी कफ को किस तरह से यानी खांसी को किस तरह से दूर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या चाहिए, इसके लिए हमें चाहिए अच्छी किस्म के बादाम। तो आपने क्या करना है, रात के लिए बादाम जो है, आलमंड जो है, उनको पानी में डिप कर दें, भिगो दें, सुबह इनका छिलका उतारें और इसको मक्खन और चीनी के साथ मिलाकर इसका अमेज़ा सा बना लें, यानी इसका पाउडर जो है उसके अंदर मिक्स करें और फिर इसको खाएं। तो ये आपकी खुश्क खांसी के लिए बड़ी कारआमद है। इसके बाद दूसरा ये कि अगर बकरी का दूध आपको मिलता है, तो बकरी का ताज़ा दूध मिलता है, तो उसको भी मिश्री लेकर उसके साथ मिलाकर जिसको बहुत ज़्यादा खांसी होती है उसको कुछ दिन दें, तो आप देखें कि उसकी खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तीसरा ये कि खुश्क खांसी में रोज़ाना अगर सुबह शाम आप ऊँटनी के दूध का इस्तेमाल करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत बेहतर है। तो अगर आप रेमेडी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए ये कि गूंद ले लें किकर की और गूंद कतीर ले लें, और तीसरा ले लें नशास्ता और रबसूस नशास्ता, और इसको कंद सफ़ेद 200 ग्राम, मग्ज़ बादाम, मग्ज़ कद्दू, ये सारे आपने 30 ग्राम लेने हैं। तो इन सब चीज़ों को अच्छी तरह कूट लें और रोगने बादाम के अंदर जो है इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लें और दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें। तो ये भी आपकी खांसी के लिए बेहतर है। यहाँ पे मैंने आपके लिए 3 रेमेडीज़ बयान की, एक बादाम वाली मक्खन और चीनी के साथ, दूसरी बकरी का दूध और तीसरा ऊँटनी का दूध। ऊँटनी का दूध, और चौथी जो आखिरी रेमेडी है यहाँ पे ये तैयार करने के लिए रेमेडी, यानी गूंद कतीर और गूंद किकर, इन सबको मिक्स करके अगर आप रेमेडी बनाना चाहते हैं तो इसको बनाकर तो खुश्क खांसी वाले को दें। तो इंशाल्लाह आपकी खांसी जो है, या आपके बच्चे की खांसी या बड़े किसी के साथ खांसी का मसला जो ख़त्म होने में नहीं आ रही, तो ये उसको बड़ी जल्दी ख़त्म करने में आपकी मदद करेगी। तो इन रेमेडी में से जो आपको अच्छी लगे, जो आपको आसान लगे, जो चीज़ें आपको अवेलेबल हों, उसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लेकिन साथ ही साथ मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।